अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई होप यू आर ऑल फाइन। आज बारी है चैप्टर नंबर 9 द नेचर ऑफ लाइट के न्यूमेरिकल्स करने की। लास्ट टाइम हमने ख़त्म किया था ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, आज बारी है नेचर ऑफ लाइट की। तो अब हम शुरू करते हैं नेचर ऑफ लाइट। हाउ मैनी फ्रिंजेस विल पास आ रेफरेंस पॉइंट। एक रेफरेंस पॉइंट से कितनी फ्रिंजेस पास होंगी, मतलब हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस। क्या निकालना है? नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस निकालना है। इफ़ द मिरर ऑफ माइकलसन्स इंटरफेरोमीटर। स्टूडेंट्स, जब भी आपको पता चले कि ये माइकलसन्स इंटरफेरोमीटर लिखा है किसी न्यूमेरिकल्स में, तो समझ जाएं इसमें कौन सा फार्मूला यूज़ होगा। माइकलसन्स का फार्मूला यूज़ होगा। इज़ मूव्ड बाय 0.08 mm। स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं अगर माइकलसन्स इंटरफेरोमीटर का मिरर 0.08 मिलीमीटर मूव किया जाए तो कितनी फ्रिंजेस पास होंगी एक रेफरेंस पॉइंट से। द वेवलेंथ ऑफ लाइट यूज्ड इज़ 5800 एंगस्ट्रॉम। ठीक है स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम ये लिख लेते हैं 0.08 मिलीमीटर क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है डी। स्टूडेंट डी 0.08 मिलीमीटर। हमें इसको अगर मीटर में करना हो तो मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -3, तो ये हो जाएगा मीटर में। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट स्टेप में लिख लेते हैं 0.08 10 की पावर -3। ठीक है। द वेवलेंथ ऑफ लाइट यूज्ड इज 5800 एंगस्ट्रॉम। स्टूडेंट वेवलेंथ कितनी यूज़ हो रही है? 5800 एंगस्ट्रॉम। तो एंगस्ट्रॉम को कन्वर्ट करना हो मीटर में तो क्या करते हैं, 10 की पावर -10 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मालूम क्या करना है स्टूडेंट्स? मालूम करना है हाउ मैनी फ्रिंजेस, नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस। नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस को हम कहते हैं m। ठीक है स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस को हम कहते हैं m। तो अब कौन सा फॉर्मूला यूज़ होगा, अब ये देखना है। फॉर्मूला माइकलसन्स इंटरफेरोमीटर का यूज़ होगा और फॉर्मूला क्या है? d इज़ इक्वल्स टू m लैम्डा अपॉन 2। d इज़ इक्वल्स टू m लैम्डा अपॉन 2। d की प्लेस पे d की वैल्यू पुट कर दें, 0.08 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -3। m की जगह m एज इट इज़ और लैम्डा की जगह आ जाएगा 5800 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर -10। ठीक है, और डिवाइडेड में 2। तो हमें निकालना है m को यहीं रखें, 2 यहाँ डिवाइड हो रहा है, वहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये यहाँ ऊपर है मल्टीप्लाई हो रहा है, नीचे आके डिवाइड हो जाएगा। तो ये इक्वेशन कुछ इस तरह बनेगी, m इज़ इक्वल्स टू 0.08 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर -3 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 5800 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर -10। ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या करें? अब सिंपल मल्टीप्लिकेशन होगी। तो अगर मैं एक काम करूं, ये पॉइंट यहाँ है, अगर मैं इस पॉइंट को यहाँ लाना चाहूँ तो 1 2, तो 2 स्टेप में आगे गया। जब भी 2 स्टेप में आगे जाऊँगा तो पावर यूज़ होगी लेकिन माइनस में, तो ये हो जाएगी 10 की पावर -2 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -3 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय। अभी पॉइंट यहाँ है, अगर मैं इस पॉइंट को पहले नॉन डिजिट के बाद लाना चाहूँ, नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद लाना चाहूँ, तो ये 3 स्टेप पीछे चलेगा। और जब भी पीछे कोई भी पॉइंट जाता है तो पावर प्लस हो जाती है। कितनी प्लस होगी? जितने पॉइंट के पीछे जाएगा। तो ये आ गया +3 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -10। ये 8 है, ये 2 है, 8 2 ज़ा 16, बेसिस सेम, पावर ऐड, दिस बिकम्स -5 डिवाइडेड बाय 5.800, बेसिस सेम, पावर ऐड, दिस बिकम्स -7। अब हमें क्या करना है? सिंपल 16 को 5.800 से डिवाइड करवाना है। डिवाइड करवाते हैं हम इसको। 16 डिवाइडेड बाय 5.800, तो दिस बिकम्स 2.758 मल्टीप्लाई बाय, ये बेसिस सेम है, ये दोनों डिवाइड हो रहे हैं, तो 7 माइनस का है, ऊपर जाके प्लस का हो जाएगा। तो दिस बिकम्स +7 2.758 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -5 और +7 +2 हो गया। और +2 का मतलब होता है
100, 10 की पावर 2 का मतलब होता है 100, इसको 100 से मल्टीप्लाई करें, जब भी 100 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा 275.8। तो ये हमने निकाली है फ्रिंजेस। m निकाला है, m का कोई यूनिट नहीं होता है क्योंकि हमने निकाला है नंबर ऑफ फ्रिंजेस। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? 2 है ये, 2 पढ़ते हैं इसको। इन अ डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, अब देखें ये क्वेश्चन था माइकलसन इंटरफेरोमीटर का, तो ये फॉर्मूला हमने लगा लिया। अब ये क्वेश्चन है यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, क्योंकि ये लिखा हुआ है द सेपरेशन ऑफ स्लिट्स इज 1.9 मिलीमीटर। ये कह रहे हैं कि यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में 2 स्लिट्स के दरमियान सेपरेशन कितना है? 1.9 मिलीमीटर। तो सेपरेशन को हम बोलते हैं d, 1.9 मिलीमीटर। इसको मीटर में कन्वर्ट करना हो, मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -3। ठीक है स्टूडेंट्स, एंड द फ्रिंज स्पेसिंग इज़ 0.31 मिलीमीटर। फ्रिंज स्पेसिंग को हम बोलते हैं डेल्टा वाई, और ये है 0.31 मिलीमीटर। इसको भी अगर करना चाहें तो लाजमी करें, 10 की पावर -3 से मल्टीप्लाई। एट अ डिस्टेंस ऑफ 1 मीटर फ्रॉम द स्लिट्स, ये जो डिस्टेंस दिया हुआ है ये दिया हुआ है L। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये दिया हुआ है 1 मीटर। ये 1 मीटर स्लिट से डिस्टेंस दिया हुआ है जहाँ पे इमेज बन रही है। फाइंड द वेवलेंथ ऑफ द लाइट। क्या निकालना है स्टूडेंट्स? वेवलेंथ निकालना है। अब वेवलेंथ निकालना है तो कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे? डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का फॉर्मूला क्या है? डेल्टा वाई लैम्डा L अपॉन D। ठीक है स्टूडेंट्स, डेल्टा वाई इज इक्वल्स टू लैम्डा L अपॉन D। हमें क्या निकालना है? हमें लैम्डा निकालना है, तो इस फॉर्मूले को पहले सही से बना लें। D यहाँ डिवाइड हो रहा है, यहाँ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। L यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, नीचे आके डिवाइड हो जाएगा। तो ये इक्वेशन कुछ इस तरह बनेगी, डेल्टा वाई मल्टीप्लाई बाय D डिवाइडेड बाय L इज इक्वल्स टू लैम्डा। ठीक है स्टूडेंट, डेल्टा वाई की जगह क्या आएगा? डेल्टा वाई की जगह आएगा 0.31 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -3। डी की जगह क्या आएगा? 1.9 मल्टीप्लाई बाय 10 रेज़ टू द पावर -3, और एल की जगह आएगा 1। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम क्या करें? 0.31 को 1.9 से मल्टीप्लाई करेंगे। 0.31 मल्टीप्लाई बाय 1.9, तो इसका आंसर आया 0.589, और बेसिस सेम पावर ऐड, तो ये हो जाएगा -3 प्लस -3, तो 0.589 मल्टीप्लाई बाय -3 माइनस माइनस क्या होता है? माइनस माइनस प्लस होता है, तो दिस बिकम्स -6। अगर आप, वैसे तो ये आंसर आ गया, लेकिन अगर आप इस पॉइंट को 1 डिजिट के बाद लाना चाहें तो ये हो जाएगा 5.89 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर -6, और एक दफ़ा आगे गए आप तो ये माइनस में पावर एक दफ़ा बढ़ जाएगी, तो लास्ट में क्या होगा? -6 और -1 ऐड हो जाएंगे, तो दिस बिकम्स 5.89 मल्टीप्लाई बाय 10 रेज़ टू द पावर -7। ठीक है स्टूडेंट्स, ये आंसर आ गया 5.89 10 रेज़ टू द पावर -7। ये हमने निकाल ली वेवलेंथ।